A session titled A Dramatic Presentation of the Stories of Manto and Intizar Husain by Feryal Ali-Gauhar. The chair is Intizar Husain and the moderator is Asghar Nadeem Syed. Please switch off your mobile phones or put them on the silent mode. There will be a question and answer session at the end of the discussion. We would appreciate if complete silence is observed while the session is in progress. While the question and answer session is in progress, please keep your questions short and precise and refrain from making a statement. Please raise your hands and the microphone will be brought to you. Asghar Nadeem Syed, Pakistan ke mashhoor writers mein se ek hain. Woh ab tak kai drama serials, short stories aur akhbari columns likh chuke hain. Unke mashhoor TV serials Hawaein, Chand Girhan, Nijat, Ghulam Gardish aur Pyaas hain. Asghar Nadeem Syed. कहता हूं जिसमें जिसकी सदारत जनाब इंतजार हुसैन इस वक्त अजीम फिक्शन राइटर उनसे गुजारिश है कि वो फरियाल अली गौहर के साथ ये सेशन है तशरीफ ला चुकी हैं आज वो दो कहानियां पेश करेंगी एक सादत हसन मंटो की है और एक इंतजार हुसैन की फरियाल अली गौहर के बहुत सारे हवाले हैं डायरेक्टर हैं परफॉर्मर हैं सोशल और ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं خاص طور پر افغانستان کے پس منظر میں ان کی کتابیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو اصل حوالہ پولیٹیکل اکانومی پہ جو ان کا کام ہے اور ہیریٹیج مینجمنٹ کے حوالے سے جس میں ریسٹوریشن اور ہیریٹیج کی ایک پوری جو پریزرویشن ہے یا اس کے ساتھ ایک جو اس کی لیگیسی کو بچانے کے لیے جو کوششیں وہ کرتی ہیں وہ کئی سطح پر موجود ہیں آپ کی ڈاکومنٹریز موجود ہیں پہلی ڈاکومنٹری ٹبی گلی جو پہلی بار ڈیجیٹل ٹیکنالوجی پہ بنائی گئی اور بہت اپلاوز اس کو ملا فریال علی گوہر کے اور حوالے ٹیلی ویژن ہے اور فلم ہے اور بہت ساری چیزیں تو وہ آج آپ ان کا ایک اور جہت آپ کے سامنے آئے گی کہ کس طریقے سے فکشن کو اور ان کی بٹوین دا لائنز اس کے میننگ کو کس طرح وہ پورٹری کرتی ہیں کس طرح سے وہ سامنے لاتی ہیں تو میں انتظار حسین صاحب کا مشکور ہوں کہ وہ صدارت فرما رہے ہیں ان کی چونکہ کہانی بھی اس میں ہے انتظار حسین تو آپ کے سامنے ہیں کہ عظیم فکشن رائٹر ہیں ناول افسانہ نثر کالم اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت اردو زبان کے سب سے بڑے فکشن رائٹر کا اعزاز ہے ان کے پاس آپ کو فرانس کی حکومت میں سب سے بڑا اعزاز نوازا لاہور میں ان کے امبیسیڈر نے آ کر اس تقریب میں وہ اعزاز انتظار حسین کو دیا اور پہلے اردو کے فکشن رائٹر جن کو بکر ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا تو یہ بہت سارے ہمارے لیے اعزازات ہیں پاکستانیوں کے لیے اردو پڑھنے والوں کے لیے تو انتظار حسین سے بھی ہم باتیں کریں گے جب ان دو کہانیوں کے بیچ میں ہمیں ایک وقفہ ملے گا تو ہم انتظار حسین سے بات کریں گے تو میں فریال علی گوہر سے التماس کرتا ہوں کہ وہ پہلی کہانی آپ کے سامنے پیش کریں مائک چینج کر دی یس ٹھیک ہے شکریہ سید صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے پیچھے تک یہ
I'm fine, thank you. Thank you, Ilyas. सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अमीना सैयद और उनकी टीम का दो चीज़ों के लिए. एक तो कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं इतनी अजीम हस्तियों में बैठ सकती हूँ, और दूसरा कि कराची शहर के लिए और बाकी इस ज़ख्मी मुल्क के लिए ये एक मरहम उन्होंने हमारे लिए पेश किया है, ताकि हमें थोड़ा सा सुकून मिले, थोड़ा सा कुछ बेहतर चीज़ों की तरफ या बेहतर चीज़ों की तरफ सोचने का मौका मिले, और घुल मिलकर हम दोबारा से इकट्ठे हो जाएं, क्योंकि बहुत सा हो चुका है जिससे हम लोग शायद एक दूसरे को अब पहचान नहीं रहे. मैं उर्दू बहुत बुरी बोलती हूँ, मेरी मादरी ज़बान पता नहीं क्या है, गुजराती, अफ्रीकांस, फारसी, पंजाबी घर में तो भी बोली जाती है, कुछ पश्तो, लेकिन उर्दू की जो खूबसूरती है वो इंतज़ार साहब और सैयद साहब अपने काम में पेश कर चुके हैं. मैं कोशिश करूँगी कि उसको मैं किसी तरह से आपकी तरफ बेहतर अंदाज से पेश करूँ जितना मैं कर सकूँ. ये सिलसिला मैंने अभी ही शुरू किया है महीना पहले, कि कराची के उन स्कूल्स में जिनको हम अंडर प्रिविलेज्ड कहते हैं, वहाँ मैं बच्चों में अच्छा अदब उसका तारुफ़ करूँ. और मैं बिल्कुल भी ना अदीब हूँ ना अदब की स्टूडेंट हूँ, लेकिन इंतज़ार साहब का मुझे पता था, तो उनकी ये कहानी शहर अफसोस की जो एक कलेक्शन है उसमें से मैंने इसलिए चुनी कि एक तो मुख्तसर थी, और दूसरी बात ये थी कि उसका ताल्लुक आज से बहुत गहरा है. और मैं हैरान हो गई कि उन्होंने जब ये लिखी, उस पर फिर बात सैयद साहब करवाएंगे इंतज़ार साहब से. मेरा बस इतना काम है कि जैसे ही हम थोड़ा सा सेटल हो जाते हैं, मेरे ख्याल में अगर बाहर का दरवाज़ा बंद कर दिया जाए तो बेहतर होगा. आपकी इजाज़त से इंतज़ार साहब, सैयद साहब. वो और मैं अब उस मेज़ पर बस चाय के बासी बर्तन थे और भुजे हुए सिगरेटों के टुकड़े. सिगरेट की राख कुछ मेज़ पर बिखरी हुई, कुछ एश्ट्रे में पड़ी हुई. उसने मेज़ का जायज़ा लिया, फिर काउंटर पर गया, मैनेजर से पूछा, वो जीने के बराबर वाली जो मेज़ है इस पर एक शख्स बैठा था, वो चला गया? मैनेजर ने जीने की बराबर वाली मेज़ पर जो काउंटर से खासे फासले पर थी एक नज़र डाली, फिर बोला, मुझे तो ध्यान नहीं वहाँ कौन सा बैठे थे. अजीब बात है, वो हड़बड़ाया, मैं बाथरूम गया हूँ, वापस आकर देखा तो गायब. आपके साथ था? मैनेजर ने सवाल किया. नहीं. आप उसे जानते थे? मैं उसे, उस मनहूस सूरत आदमी को? नहीं, उसने नफरत भरे लहजे में कहा. और फिर क्या मसला है? मसला तो कोई नहीं है, फिर भी बस मुझे उस पर कुछ शक है. ये सुनकर मैनेजर कुछ सोच में पड़ गया. उसने सिद्दीक बेरे को, जो के दरमियान में पड़ी हुई मेज को साफ कर रहा था, आवाज दी, सिद्दीक. जब सिद्दीक करीब आया तो पूछा, उस कोने वाले मेज पर कौन सा बेरा है? सिद्दीक ने जीने के पास वाली मेज पर नजर डाली, बोला, उस पर तो अकबर है. कहाँ है अकबर? मार्केट क्या है? मैनेजर उससे मुखातिब हुआ, अकबर आ जाए उससे पता होगा. वैसे क्या शक हुआ आपको? बस यूं ही कुछ कुछ शक सा था.
उसने टालते हुए कहा और काउंटर से चलने लगा था कि मजीद ने उसे आवाज दी, जायदी जायदी क्या किस्सा है भाई? किस्सा कुछ भी नहीं, वो मजीद की तरफ बढ़ते हुए बोला, कुछ अजीब बात है। अरे क्या? मजीद ने तजस्सुस आमेज लहजे में पूछा और साथ ही उसे बैठने को कहा। वो कुर्सी घसीटकर बैठा और बोला, वो जीने के करीब जो मेज़ है वहाँ वो एक शख्स बैठा था, तुमने देखा था उसे? मजीद ने मुड़कर जीने के करीब वाली खाली मेज़ पर नज़र डाली। नहीं यार, मैंने तो उस तरफ ध्यान ही नहीं दिया, कौन था वो? जाने कौन था, मुझे तो वो गलत ही आदमी नज़र आता था। मैं बाथरूम गया हूँ, वापस आया तो गायब। मजीद ने सोचा फिर कहा, अच्छा लेकिन अगर वो जाता तो आखिर इसी दरवाजे से जाता और मैं यहाँ बैठा हूँ, मैंने किसी को जाते हुए नहीं देखा, तो फिर तो ये बहुत ही अजीब बात हुई। हाँ वाकई, अगर वहाँ कोई था और अब नहीं है तो अजीब सी बात है, और इस वक्त तो ऐसा रश भी नहीं। मजीद के ये कहने पर उसने इर्द गिर्द की खाली मेज़ों पर नज़र डाली और बोला, हाँ वाकई इस वक्त तो ऐसा रश भी नहीं है। ओ छोड़ो यार, होगा कोई, तुम चाय पियो। मजीद ने खाली रखी हुई प्याली में चाय बनाई और उसके आगे सरका दी। उसने चाय पी, इधर उधर की बातें की, फिर कहने लगा, बाज़ सूरतें अजीब होती हैं कि आदमी को शक में डाल देती हैं। फिर जैसे उसे कुछ याद आ गया हो, एक दफ़ा मेरे साथ ऐसा वाकया हो चुका है। क्या? बस ऐसा ही, और इसी रेस्तरां में। ये जंग के दिनों की बात है, काउंटर के बराबर वाली जो मेज़ है ना, वहाँ एक शख्स बैठा था, अरबों वाला लिबास पहने हुए, घनी दाढ़ी मूछें और पट्टे रखे हुए, मगर पता नहीं क्यों वो आदमी मुझे अच्छा नहीं लगा। फिर मैंने एक दफा उसे गौर से जो देखा तो क्या देखता हूं कि उसकी लबें तरशी हुई नहीं है। मेरा माथा ठंका, सोचा कि ये शख्स तो मुसलमान ही नहीं हो सकता। यही सोचते सोचते मैंने सामने मेज पर पड़े हुए अखबार उठाए, उन्हें उलटने पलटने लगा, नजर उठाकर जो देखा तो वो गायब। मैं चौंका, लपक कर बाहर निकला, क्या देखता हूं कि तेज कदम उठाते हुए मार्केट की तरफ जा रहा है। मैं भी तेज तेज उसके पीछे चला, मगर मार्केट में दाखिल होते होते वो नजरों से ओझल हो गया। इधर देखा उधर देखा, कहीं दिखाई ना दिया, या अल्लाह आदमी था या छलावा। खैर मार्केट से निकला, सूंघता सूंघता एक गली में निकल गया, यकायक मुझे एहसास हुआ कि मेरे पीछे कोई आ रहा है और जैसे कुछ खुसर फुसर हो रही है। मैंने मुड़कर देखा, क्या देखता हूं कि एक टोली मेरे पीछे लगी हुई है, कुछ बच्चे कुछ बड़े और वही आदमी, घनी दाढ़ी मूछें मगर लबें बढ़ी हुई। अब मैं आगे आगे और वो मेरे पीछे पीछे, मगर फिर मैंने मुड़कर नहीं देखा, मोड़ जो आया तो जल्दी से मुड़कर एक गली में सटक गया। मजीद ने उसे हैरत से देखा और कहा, अरे मगर पहले तो तुम उसका ताकुब कर रहे थे। हाँ मगर अब वो मेरा ताकुब कर रहा था। मजीद खिलखिलाकर हंसा, कभी कभी यूं भी होता। हाँ कभी कभी यूं भी होता है, और वो तो जंग का जमाना था।
पता नहीं तुम्हारा तजुर्बा क्या है, मुझे तो इन दिनों यूं लगता है जैसे अचानक कुछ अजनबी चेहरे हमारे दरमियान दाखिल हो गए हैं। मजीद जो अभी तक हंस रहा था ये सुनकर कुछ संजीदा हो गया, कहने लगा, उस वक्त तो नहीं मगर अब मुझे वाकई ऐसा ही महसूस होता है जैसे हम अजनबी और नामानूस चेहरों में घिर गए हैं। और ये कहते कहते मजीद के लहजे में एक तशवीश का रंग पैदा हो गया। ठीक कहते हो, मेरा भी यही एहसास है, मजीद फिर बोला, पहले तो हर आदमी को पहचानता था मगर अब ऐसा घपला हुआ है कि कोई किसी को नहीं पहचानता। आखिर क्यों? बस धागा टूट गया है और हम बिखर गए हैं। मजीद चुप हो गया, वो भी चुप हो गया, दोनों खामोशी से चाय पीने लगे। उसका जहन फिर भटकने लगा। वो अजनबी जिसकी लबें तरशी हुई नहीं थीं, उसका मार्केट की तरफ जाना और ओझल हो जाना, मार्केट से गली में पीछे उठते हुए कदमों की हल्की आहट, सरगोशियां, कुछ बच्चे, कुछ बड़े, और वो अजनबी नामानूस चेहरा। ये बिल है जी, बिल? इसके ख्यालों का धागा अचानक टूट गया। ये कौन सा बिल? चाय का है, चाय का बिल ना, चाय। कौन सी चाय? अभी जब आप उस मेज पर बैठे थे ना। अकबर ने जीने वाली मेज की तरफ इशारा किया। वहां मैं बैठा था? उसने हैरत से अकबर को देखा। हाँ जी, आप ही। मैं? अच्छा, हाँ आप ही बैठे थे। अच्छा, उसने ये कहते कहते बिल अदा किया, फिर सकते में आ गया। कुछ खौफ, कुछ अफसुर्दगी, दबी हुई आवाज में बुड़बड़ाया, मुझे भी शक सा हुआ था। क्या? मजीद ने पूछा। यही कि वो कहीं मैं ही तो नहीं था। वाह वाह। बहुत शुक्रिया फरियाल अली गौहर। इंतज़ार हुसैन का अफसाना मैं और वो सुनाया आपने, और जिस अदायगी के साथ आपने उसके किरदारों को इंटरप्रेट किया और उन किरदारों के बतून में जो मानी थे उनको किस तरीके से आपने सामने लाए वो सब ने मुलाहजा किया। इस अफसाने की फिज़ा और उसके हवाले से इंतज़ार हुसैन से बात अभी मैं करूंगा। पहले मैं इस अफसाने के हवाले से एक दो बात आपसे कर लूं कि ये शहर अफसोस में से लिया गया। शहर अफसोस मजमूआ है उन अफसानों का जिसमें खुद शहर अफसोस भी शामिल है। शहर अफसोस का अफसाना दरअसल मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी से मुतल्लिक है और उस साने के फौरन बाद लिखा गया, इंतज़ार साहब ने लिखा, और उस अफसाने की फिज़ा बिल्कुल एक अजीब सी मातमी फिज़ा में तब्दील हो जाती है उस अफसाने में, और किस तरीके से हमारा इज्तिमाई अलमिया बन के उभरता है वो अफसाना, उसी की एक कड़ी ये अफसाना भी है। इस अफसाने का मफहूम आप सब जानते हैं, जान चुके हैं, मुझे वो नहीं बताना, सिर्फ मुझे ये बताना है कि ये वो अफसाना है जो पाकिस्तान के बदलते हुए हालात में हर ज़माने में मानी दे जाता है। हम शुरू से अब तक एक शक की फिज़ा में, एक अजीब पुरअसरारियत में सफ़र करते आ रहे हैं, डरे सहमे हुए,
مثلا مختلف مارشل لاؤں میں ہمیں محسوس ہوا کوئی ہے جو ہماری خبر گیری کر رہا ہے, کوئی ہماری مخبری کر رہا ہے, کوئی خفیہ کا آدمی ہے جو کہیں بیٹھا ہے کسی میز پر. یہ شک کی فضا مسلسل ہمارے ساتھ سفر کرتی ہوئی ہماری سائیکی کا حصہ بنی ہے, اور اسی حوالے سے یہ افسانہ پاک ٹی ہاؤس سے جنم لیا. اس افسانے میں جب ایک وقت میں ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کچھ لوگ سفید کپڑوں میں آتے ہیں, ایوب خان کا مارشاء اللہ دیکھ لیں یا ضیاء الحق کے مارشاء اللہ تک آ پائیں, تو ہمیں محسوس ہوتا تھا کوئی ہے جو آ کے بیٹھتا ہے اور پھر چلا جاتا ہے. اب اس کو انتظار صاحب نے جس طریقے سے بیان کیا ہے کہ ایسی فضا میں ہر شخص پہ آپ کو شبہ ہونے لگتا ہے کہ یہی وہ آدمی ہے. اب اس کو افسانے کو آج کی صورتحال میں رکھ کے دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ ہر اجنبی جو ہے خودکش حملہ آور ہے, ہر موٹر سائیکل والا ٹارگٹ کلنگ کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے حالانکہ وہ شہری ہے. تو یہ جن تاریخی حالات میں سے ہم گزرتے ہیں اس میں فکشن رائٹر کی عظمت یہی ہے کہ وہ اس کو جس طرح پیش کرتا ہے تو وہ ایک وقت کے لیے نہیں ہوتا, وہ آنے والے وقتوں کے لیے بھی ہوتا ہے. تو انتظار صاحب کے افسانوں کو جب ہم ان کی جڑیں تلاش کرتے ہیں تو کبھی وہ اسلامی تاریخ میں ملتی ہیں ہمیں, کبھی وہ ہندو مائتھالوجی میں ملتی ہیں, کبھی ہندوستانی ثقافتوں میں ملتی ہیں, کبھی اپنی سیاسی صورتحال میں ملتی ہیں. تو ایک بہت بڑی رینج ہے جس میں انتظار حسین کی کہانیاں مسلسل ہمیں کہیں سے آگہی دے رہی ہیں. تو انتظار صاحب آپ اس افسانے کے حوالے سے خاص طور پر اور اس مجموعی جو صورتحال ہے اس میں یہ کس طرح معنی دے رہا ہے, اس پہ ہم آپ کے کمنٹس لیں گے. نہیں دیکھیے, افسانہ نگار سے کبھی یہ نہیں پوچھنا چاہیے کہ اس افسانے کا مطلب کیا ہے. نہیں نہیں یہ نہیں پوچھا, نہ شاعر سے یہ پوچھنا چاہیے کہ تم نے جو یہ نظم لکھی ہے یہ کس پس منظر میں لکھی ہے اور کیا اس کے معنی بنتے ہیں. وہ تو ایک یہ جو ہمارا تخلیقی عمل ہے اس کا اصول یہ ہے کہ جب ہم مقالہ لکھتے ہیں تو بقائمی ہوش و حواس لکھتے ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم کیا لکھ رہے ہیں, ہمارے ذہن میں موضوع ہوتا ہے, تعین کرتے ہیں. لیکن جب ہم شعر لکھتے ہیں یا افسانہ لکھتے ہیں, افسانہ جو بھی تخلیقی کام کرتے ہیں, اس میں کچھ ہمیں پتہ ہوتا ہے اور بہت کچھ پتہ نہیں ہوتا. محض ہمارا شعور کام نہیں کر رہا ہوتا, اس کے پیچھے جو ہمارا غیر شعور ہے, لاشعور ہے, پتہ نہیں کون کون سی ہماری پرتیں ہیں ہمارے اندر جو بروئے کار آتی ہیں تخلیقی عمل میں. تو اس لیے پورے طریقے سے کوئی شاعر اپنے شعر کا مطلب نہیں بتا سکتا. اب مجھے غالب کا ایک شعر یاد آ رہا ہے جو انہوں نے اپنے دیوان سے خارج کر دیا تھا کہ ہے کہاں تمنا کا دوسرا قدم یا رب, ہم نے دشت امکا کو ایک نقشے پا پایا. اب یہ غالب کے بڑے شعروں میں گردانا جاتا ہے اور اس کے بہت معنی پڑتے ہیں, لیکن غالب کو خود پتہ نہیں تھا کہ اس نے کیا کہا ہے. اس نے اسے بڑی آسانی سے کہا کہ یہ نقشے پا اور پایا کیا ہوتا ہے, انہیں کچھ محسوس ہوا اور انہوں نے خارج کر دیا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بڑا شاعر جو ہوتا ہے جب اس کا یہ حال ہو, یا بڑا افسانہ نگار ہو جب اس کا یہ حال ہو, تو ہم جیسے چھوٹے لکھنے والے ہیں ہم کیسے اپنی تشریح کر سکتے ہیں. پھر یہ کہ یہ جو تخلیقی کام جو ہوتا ہے ہر آنے والی نسل جو ہے اسے ایک دفعہ پڑھتی ہے اور اس کے معنی متعین کرتی ہے اپنے سیاق و سباق میں, اپنے عہد کے پس منظر میں, اپنے علوم کی جو فضا ہوتی ہے اس کی. تو لیکن جب اگلا زمانہ آتا ہے تو وہ اگلی نسل اور طریقے سے پڑھتی ہے. تو آپ دیکھیے اس وقت سے لے کر جب غالب تھا تو اس وقت سائنسی ایجادات اتنی نہیں ہوئی تھی, اس وقت شعور اور لاشعور کی تقسیم نہیں تھی,
ये तो फ्राइड ने, जुंग ने आकर बताया ना कि आदमी अंदर से क्या होता है। उस वक्त तक तो ये तख्ली, ये जो है आदमी के बातिन को उस तरीके से कुरेदा ही नहीं गया था, लेकिन शायर को पता होता है। वो कहते हैं कि दोस्तों इसकी ने जो नावल लिखे हैं, फ्राइड ने शायद ये बात कही है कि मैंने बहुत सी बातें उन नावलों को पढ़कर समझी, और दोस्तोवस्की 19वीं सदी का नावल निगार था और ये 20वीं सदी में सब कुछ, यानी नफ्सियात का जो कुछ हुआ है मामला। तो इसलिए मैं ये बता रहा हूँ कि तख्लीकी काम जो होता है वो कारी उसे बेहतर समझता है अपने हवाले से, नकाद जो है वो बेहतर समझता है। लेकिन अच्छा, लॉरेंस का एक फिक्रा मुझे याद आया कि कहानीकार अगर कोई बात करे तो उसकी मत सुनो, सिर्फ उसकी कहानी को पढ़ो, उससे मत पूछो। तो इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने लॉरेंस का जब ये बयान पढ़ा तो मैं उसका कायल हो गया। उस वक्त से मैंने तय किया कि मैं कभी अपने अफसाने के मानी नहीं बताऊँगा, ये नहीं बताऊँगा कि मेरे जहन में क्या था और मैंने क्या लिखा, क्योंकि जब मैं मानी बताऊंगा तो मैंने महदूद कर दिया उन मानों को। और तख्लीकी अमल जो होता है, तस्वीर हो, अफसाना हो, नावल हो, गज़ल हो, नज़्म हो, उनके मानी महदूद नहीं होते हैं, वो बदलते रहते हैं उसमें। तो जब मुसन्निफ उसके मानी बताएगा तो उसका मतलब ये है कि उसने दायरा खींच दिया कि सिर्फ ये मानी है। तो इसलिए मैं सही ये बात मैंने शुरू में जैसे की कि हर ज़माने में कारी उसका मफहूम मुतय्यन करता है, और यही अफसाना आज की सूरत हाल में भी एक और जहत में मानी दे रहा है, और आगे भी जब तक कारी इसको जब जब अपने अपने पस मंज़र में पड़ेगा तो वो उसमें अपने, बल्कि इस पे मुझे बड़ा एक मार्केज़ का जुमला याद आ रहा है कि उसे किसी नकाद ने कहा कि आपका ये नावल हमें अधूरा महसूस होता है। तो मार्केज ने कहा वाकई ये अधूरा है, क्यों? कि इसे कारी ने मुकम्मल करना है, तो मफहूम तो कारी ने भी डालना है ना, तो मुकम्मल तो कारी से होगा वो। तो ये बात वही इंतज़ार साहब ने बहुत अच्छे तरीके से बताई कि किस तरीके से फिक्शन जो है अपनी परतें रखता है, और ख़ास तौर पर इंतज़ार साहब का फिक्शन। अब देखिए उनके अफसाने, आखिरी आदमी के जितने भी अफसाने हैं, जवाल की जो भी कैफियत वो बयान करते हैं। एक अफसाना देख ली, काया कलप। अब मुझे लगता है कि ये आज की कहानी है कि किस तरीके से हम तब्दील होते हैं, किस तरीके से हम, हमारी काया कलप हो जाती है और हमें खुद उसका एहसास नहीं होता, और एहसास से ज़्यां भी नहीं होता। तो वो सारे मतालिब गूंजते हैं हर जमाने के साथ साथ। तो ये बात इस अफसाने के साथ, और इसका इंतखाब भी फरियाल ने बहुत अच्छे तरीके से किया कि ये देखें उसके अंदर एक ड्रामाइत और उसकी एक फ़िज़ा है जो उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से उसको पैदा किया। तो फरियाल, आप इस पे अगर कुछ कहना चाहें, कमेंट करना चाहें। मैं समझती हूँ मैं इस काबिल ही नहीं हूँ। सैयद साहब, आप मुझे जानते हैं और इंतज़ार साहब नहीं भी जानते, लेकिन कुछ जानने को भी नहीं है तो कुछ कहने को भी नहीं है। मैं क्योंकि चाहती हूँ कि ऑडियंस की इंटरेक्शन का वक्त मिले, तो अगर आपकी इजाज़त से मैं अगली कहानी पढ़ लूँ। जी जी, अगर ये मुझ पर गिर ना जाए। और फिर आप लोगों के पास इंतज़ार साहब हैं, सैयद साहब हैं, मैं दरमियान में से हट जाऊँगी। सादत हसन मंटो की कहानी, शहीद साज। मैं गुजरात काठियावाड़ का रहने वाला हूं, जात का बनिया। अब पिछले बरस जब तकसीम हिंदुस्तान पर टंटना हुआ तो मैं बिल्कुल बेकार था। माफ कीजिए, मैंने अल्फाज टंटना इस्तेमाल किया। अरे इसका कोई हर्ज नहीं, इसलिए कि उर्दू जबान में बाहर के अल्फाज आने ही चाहिए, चाहे वो गुजराती ही के क्यों ना हो।
मैं बिल्कुल बेकार था अने कोकेन का थोड़ा सा कारोबार चल रहा था जिससे कुछ आमदन की सूरत हो जाती थी। जब बंटवारा हुआ और इधर के आदमी उधर और उधर के आदमी इधर हजारों की तादाद में आने जाने लगे तो मैंने सोचा चलो पाकिस्तान चलें, कोकेन का ना सही कोई और कारोबार शुरू कर दूंगा। चुनांचे वहां से चल पड़ा और रास्ते में मुख्तलिफ किस्म के छोटे छोटे धंधे करता पाकिस्तान पहुंच गया। मैं तो चला ही इस नियत से था कि कोई मोटा कारोबार करूंगा। चुनांचे पाकिस्तान पहुंचते ही मैंने हालात को अच्छी तरह जांचा और अलॉटमेंटों का सिलसिला शुरू कर दिया। मस्का पालिस तो मुझे आता ही था, चिकनी चुपड़ी बातें की, एक दो आदमियों से याराना गांठा और एक छोटा सा मकान अलाट करा लिया। इससे काफी मुनाफा हुआ तो मैं मुख्तलिफ शहरों में फिरकर मकान और दुकानें अलाट कराने का धंधा करने लगा। अने काम कोई भी हो इंसान को मेहनत करना पड़ती है। मुझे भी चुनांचे अलॉटमेंटों के सिलसिले में काफी तगे दौ करना पड़ी। अने किसी की मकमस्का लगाया, किसी की मुट्ठी गरम की, किसी को खाने की दावत दी और किसी को नाच रंग की गर्ज के बेसुमार बखेड़े थे। दिन भर खाक छानता, बड़ी बड़ी कोठियों के फेरे करता और शहर का चप्पा चप्पा देखकर अच्छा सा मकान तलाश करता जिसकी अलाट करने से ज्यादा मुनाफा हो। इंसान की मेहनत कभी खाली नहीं जाती। चुनांचे एक बरस के अंदर अंदर मैंने लाखों रुपया पैदा कर लिया। अब खुदा का दिया हुआ सब कुछ था, रहने को बेहतरीन कोठी, बैंक में बेअंदाजा माल पानी। माफ कीजिए, मैं काठियावार गुजरात का रोजमर्रा इस्तेमाल कर गया। कोई मजाक का नहीं, उर्दू जबान में बाहर के अल्फाज भी शामिल होने चाहिए। अल्लाह का दिया सब कुछ था, रहने को बेहतरीन कोठी, नौकर चाकर, पैकार्ड मोटर, बैंक में 2.5 लाख रुपया, कारखाने और दुकानें अलग, ये सब कुछ था। अने मेरे दिल का चैन जाने कहां उड़ गया। यूं तो कोकेन का धंधा करते हुए भी दिल पर कभी कभी बोझ महसूस होता था, लेकिन अब तो जैसे दिल रहा ही नहीं था, या फिर यूं कहिए कि बोझ इतना आन पड़ा कि दिल उसके नीचे दब गया। पर ये बोझ किस बात का था। अने आदमी जहीन हूं, दिमाग में कोई सवाल पैदा हो जाता तो मैं उसका जवाब ढूंढ ही निकालता हूं ठंडे दिल से। हालांकि दिल का तो कुछ पता ही नहीं था, ठंडे दिल से मैंने गौर करना शुरू किया कि इस गड़बड़ घोटाले की वजह क्या है। औरत हो सकता है। हाँ, औरत मेरी अपनी तो कोई ना थी, जो थी वो काठियावार गुजरात में अल्लाह को प्यारी हो गई थी, मगर दूसरों की तो थी। मसलन मिसाल के तौर पर वो अपना मालिक भी तो थी। अपना अपना टेस्ट है। सच पूछिए तो औरत जवान होनी चाहिए, और ये जरूरी नहीं कि पढ़ी लिखी हो, डांस जानती हो। अपन को तो सारी जवान औरतें चलती हैं। काठियावार गुजरात का मुहावरा है जिसका उर्दू में नेमो बदल कोई ना। अने आदमी जहीन हूं, कोई मसला सामने आ जाए तो उसकी तह तक पहुंचने की कोशिश करता हूं। कारखाने चल रहे थे, दुकानें भी चल रही थी, रुपया अपने आप पैदा हो रहा था।
मैंने अलग थलग होकर सोचना शुरू किया और बहुत देर के बाद नतीजे पर पहुंचा कि दिल की गड़बड़ सिर्फ इसलिए है कि मैंने कोई नेक काम नहीं किया। अरे काठियावाड़ गुजरात में तो बीसों नेक काम किए थे। मिसाल के तौर पर जब मेरा दोस्त पांडुरंग मर गया तो मैंने उसकी रांड को अपने घर में डाल दिया और दो बरस तक उसको धंधा करने से रोके रखा। वो विनायक, उसकी लकड़ी की टांग टूट गई तो उसे नहीं खरीदी, तकरीबन 40 रुपए उस पर अट गए थे। और वो जमनाबाई साली, उसको तो पता ही नहीं था बीमार हो गई, बुखार हो गया। मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया, कुछ महीने बराबर इलाज करता रहा। अने पाकिस्तान आकर मैंने कोई नेक काम नहीं किया था और दिल की गड़बड़ की वजह यही थी, वरना और तो सब ठीक था। मैंने सोचा क्या करूं, खैरात देने का ख्याल आया। अने एक रोज शहर में घूमता देखा कि करीब करीब हर शख्स भिखारी है, हाँ? कोई भूखा है, कोई नंगा, किस किस का पेट भरूं, किस किस की अंग ढांकूं। सोचा एक लंगर खाना खोल दूं। एक लंगर खाने से क्या होता, और फिर अनाज कहां से लाता, ब्लैक मार्केट से खरीदने का ख्याल पैदा हुआ तो यह सवाल भी साथ ही पैदा हुआ कि एक तरफ गुनाह करके दूसरी तरफ का सवाब मतलब ही क्या। अने घंटों बैठ बैठ कर मैंने लोगों के दुख दर्द सुने। सच पूछिए तो हर शख्स दुखी था, वो भी जो दुकानों के थड़े पर सोते हैं और वो भी जो ऊंची ऊंची हवेलियों में रहते हैं। पैदल चलने वाले को ये दुख था कि उसके पास काम की जूती नहीं। मोटर में बैठने वाले का ये दुख था कि उसके पास कार का नया मॉडल नहीं। हर शख्स की शिकायत अपनी अपनी जगह दुरुस्त थी, हर शख्स की हाजत अपनी अपनी जगह माकूल थी। अने मैंने गालिब की एक गजल अल्लाबक से सोलापुर की अमीनाबाई चितलेकर से सुनी थी। एक शेर याद आया, किस किस की हाजत रवा करे कोई, किस किस की हाजत रवा करे कोई। माफ कीजिएगा, ये उसका शायद दूसरा मिसरा है, हो सकता है पहला हो, छोड़ी। मैं किस किस की हाजत रवा करता जब 100 में से 100 ही हाजतमंद थे। मैंने फिर ये भी सोचा कि खैरात देना का कोई अच्छा काम नहीं, मुमकिन है आप मुझसे इत्तफाक ना करें। अने मैंने मुहाजरीन के कैंपों में जा जाकर जब हालात का अच्छी तरह से जायजा लिया तो मुझे मालूम हुआ कि खैरात ने बहुत से मुहाजरीन को बिल्कुल ही निकम्मा बना दिया है। दिन भर हाथ पर हाथ धरे बैठे ताश खेल रहे हैं, जिगार हो रही है, गालियां बक रहे हैं और फुगट फुगट यानी मुफ्त की रोटियां तोड़ रहे हैं। ऐसे लोग भला पाकिस्तान को मजबूत बनाने में क्या मदद दे सकते हैं, हैं? चुनांचे मैं इसी नतीजे पर पहुंचा कि भीख देना हर गिज नेकी का काम नहीं। अने नेकी के काम के लिए और कौन सा रास्ता है। कैंपों में धड़ाधड़ आदमी मर रहे थे, कभी हैजा फूटता कभी प्लेग, अस्पतालों में तिल धरने की कोई जगह ना थी। मुझे बहुत तरस आया, करीब था कि एक अस्पताल बना दूं, मगर सोचने पर इरादा तरक कर दिया। अने पूरी स्कीम तैयार कर चुका था, इमारत के लिए टेंडर तलब कर दिया था, दाखिले की फीसों का रुपया जमा हो जाता, अपनी ही एक कंपनी खड़ी कर देता और टेंडर उसके नाम निकाल देता। ख्याल था 1,00,000 रुपया इमारत पर सर्फ हो जाएगा, जाहिर है 70,000 मैं बिल्डिंग में खड़ी कर देता और 30,000 रुपए बजा लेता। अने हमारी ये स्कीम
धरी की धरी रह गई। जब मैंने सोचा कि अगर मरने वालों को बचा लिया गया तो ये जायद आबादी है, ये कैसे कम होगी, अने गौर किया जाए तो ये सारा लफड़ा ही फालतू आबादी का है। लफड़ा का मतलब है झगड़ा, झगड़ा जिसमें फजीयत भी हो। गौर किया जाए तो ये सारा लफड़ा ही फालतू आबादी का है। अब लोग बढ़ते जाएं तो इसका ये मतलब नहीं कि जमीनें भी साथ साथ बढ़ती जाएं, आसमान भी फैलता जाए, बारिशें भी ज्यादा हो, अनाज भी ज्यादा उगेगा। इसलिए मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि अस्पताल बनाना हरगिज हरगिज ठीक काम नहीं। फिर सोचा मस्जिद बना दूं। अलबक से सोलापुर की अमीनाबाई चितलेकर का गाया हुआ एक शेर याद आ गया, नाम मंजूर है तो फैज के असबाब बना। ओ सुसरी, मंजूर को मंजूर कहती थी और फैज को फैज कहती थी। नाम मंजूर है तो फैज के असबाब बना, पुल बना, चाह बना, बना मस्जिदों ताला बना। अने किस कमबख्त को नाम व नमूद की ख्वाहिश है, वो जो नाम उछालने के लिए पुल बनाते हैं नेकी का क्या काम करते हैं, खाक। मैंने कहा नहीं, ये मस्जिद बनवाने का ख्याल बिल्कुल गलत है। बहुत सी अलग अलग मस्जिदों का होना भी कौम के हक में हरगिज मुफीद नहीं हो सकता, इसलिए कि आवाम बट जाते हैं। अने थक हार कर मैं हज की तैयारियां कर रहा था कि अल्लाह मियां ने मुझे खुद ही एक रास्ता बता दिया। शहर में एक जलसा हुआ, जब खत्म हुआ तो लोगों में बदनजमी फैल गई। इतनी भगदड़ मची कि 30 आदमी हलाक हो गए। इस हादसे की खबर दूसरी रोज अखबारों में छपी तो मालूम हुआ कि वो हलाक नहीं बल्कि शहीद हुए थे। मैंने सोचना शुरू कर दिया। सोचने के अलावा मैं कई मौलवियों से मिला। मालूम हुआ कि वो लोग जो अचानक हादसों का शिकार होते हैं उन्हें शहादत का रुतबा मिलता है, यानी वो रुतबा जिससे बड़ा कोई और रुतबा नहीं। मैंने सोचा कि अगर लोग मरने के बजाय शहीद हों तो कितना अच्छा हो। वो जो आम मौत मरते हैं जाहिर है कि उनकी मौत बिल्कुल अकारण जाती है, अगर वो शहीद हो जाते तो कोई बात बनती। मैंने इस बारीक बात पर और करना शुरू किया। चारों तरफ जिधर देखो खस्ता हाल इंसान थे, चेहरे जर्द फिक्रो तरद्दुद गम रोजगार के बोझ तले पिसे हुए, धंसी हुई आंखें बेजान चाल कपड़े तार तार, रेलगाड़ी के कंडम माल की तरह या तो किसी टूटे फूटे झोंपड़े में पड़े हैं या बाजारों में बेमालिक मवेशियों की तरह मुंह उठाए बेमतलब घूम रहे हैं। अने क्यों जी रहे हैं, अने किसके लिए जी रहे हैं और कैसे जी रहे हैं, इसका कुछ पता नहीं। कोई वबा फैली, हजारों मर गए और कुछ नहीं तो भूख और प्यास ही से घुल घुल मर गए। सर्दियों में अकड़ गए, गर्मियों में सूख गए। किसी की मौत पर किसी ने दो आंसू बहा दिए। अक्सरियत की मौत खुश्क ही रही, खुश्क। अनि जिंदगी
समझ में ना आई, ठीक है, इससे हजना उठाया, ये भी ठीक है। वो किसका शेर है, अल्लाह बख्शे सोलापुर की, वो अमीनाबाई चितलेकर है ना, क्या दर्द भरी आवाज में गाया करती थी, मर कर भी चैन ना आया, मर कर भी चैन ना आया तो किधर जाएंगे, मर कर भी चैन ना आया। अरे मेरा मतलब है, अगर मरने के बाद भी जिंदगी ना सुधरी तो लानत हो सुसरी पर। मैंने सोचा क्यों ना ये बेचारे, ये किस्मत के मारे दर्द के ठुकराए हुए इंसान, जो इस दुनिया में हर अच्छी चीज के लिए तरसते हैं, इस दुनिया में ऐसा रुतबा हासिल करें कि वो जो इन्हें यहां उन पर नजर नहीं डालते, वहां उनको देखने के लिए तरसते रहें। एक सूरत थी कि वो आम मौत ना मरें बल्कि शहीद हों। अने अब सवाल ये था कि ये लोग शहीद होने के लिए राजी होंगे। मैंने सोचा क्यों नहीं भाई, वो कौन सा मुसलमान है जिसमें जौ के शहादत नहीं। हाँ, मुसलमानों को देखा देखी ही तो हिंदुओं और सिखों में भी यही रुतबा पैदा कर दिया गया है। लेकिन मुझे सख्त ना उम्मीदी हुई जब मैंने एक मरियल से आदमी से पूछा, बड़े मियां क्या तुम शहीद होना चाहते हो? तो उसने जवाब दिया, नहीं। अरे समझ में ना आए कि वो शख्स जी कर क्या करेगा है? मैंने उसे बहुत समझाया कि देखो बड़े मियां, ज्यादा से ज्यादा तुम 1.5 महीने और जियोगे, चलने की तुम में सकत नहीं, खांसते खांसते गौते में जाते हो तो ऐसा लगता है जैसे बस दम निकल गया है, फूटी कौड़ी तक तुम्हारे पास नहीं, जिंदगी भर तुमने सुख नहीं देखा, मुस्तकबिल का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, और फिर और जीकर क्या करोगे? फिर फौज में तुम भर्ती नहीं हो सकते, हैं? इसलिए महाज पर अपने वतन की खातिर लड़ते लड़ते जान देने का ख्याल भी अबस है। इसलिए क्या ये बेहतर नहीं कि तुम कोशिश करके यहीं बाजार में या डेरे में जहां तुम रात को सोते हो अपनी शहादत का बंदोबस्त कर लो? उसने पूछा, ये कैसे हो सकता है? अरे मैंने जवाब दिया, बड़े मियां सामने केले का छिलका पड़ा है, फर्ज कर लिया जाए कि तुम इस पर फिसल जाओ, जाहिर है कि तुम मर जाओगे और शहादत का रुतबा पाओगे। पर यह बात उसकी समझ में ना आई, कहने लगा, मैं क्यों आंखों देखे केले के छिलके पर पाँव धरने लगा, क्या मुझे अपनी जान अजीज नहीं? अल्लाह अल्लाह, क्या जान थी, हड्डियों का ढांचा, झुरियों की बटरी। मुझे बहुत अफसोस हुआ और उस वक्त और भी ज्यादा अफसोस हुआ जब मैंने सुना कि वो कमबख्त जो बड़ी आसानी से शहादत का रुतबा इख्तियार कर सकता था, खैराती अस्पताल में लोहे की चारपाई पर खांसता खंगारता मर गया। एक बुढ़िया थी, मुंह में दांत ना पेट में आंत, आखिरी सांस ले रही थी। मुझे बहुत तरस आया, सारी उम्र गरीब की मुफलिसी और रंजो गम में गुजरी थी। मैं उसे उठाकर रेल के पाटे पर ले गया। हाय, जो ही उसने ट्रेन की आवाज सुनी होश में आ गई और कूक भरी खिलौने की तरह उठकर भाग गई। मेरा दिल टूट गया। अरे फिर भी मैंने हिम्मत ना हारी, बनिए का बेटा अपनी धुन का पक्का होता है, नेकी का जो साफ और सीधा रास्ता मुझे नजर आया था उसने, मैंने इसको अपनी आंख से ओझल ना होने दिया।
मुगलों के वक्त का एक बहुत बड़ा अहाता खाली पड़ा था। इसमें 151 छोटे छोटे कमरे थे, बहुत ही खस्ता हालत में। मेरी तजर्बाकार आंखें उनका अंदाजा ये था कि पहली ही बड़ी बारिश में सब की सब छतें ढह जाएंगी। चुनांचे मैंने इस अहाते को 10,500 रुपए में खरीद लिया और इसमें 1,000 मफलूकुल हाल आदमी बसा दिए। 2 महीने का किराया वसूल किया 1 रुपया माहवार के हिसाब से। तीसरे महीने जैसा कि मेरा अंदाजा था, पहली ही बारिश में सब कमरों की छतें नीचे आ रही और 700 आदमी जिनमें बच्चे बूढ़े सभी शामिल थे शहीद हो गए। वो जो मेरे दिल पर बोझ सा था किसी कदर हल्का हुआ। आबादी में से 700 आदमी कम हो गए 700। उन्हें शहादत का रुतबा भी मिल गया। इधर का पलड़ा भारी ही रहा। जब से मैं यही काम कर रहा हूं, हर रोज हस्बे तौफीक 2-3 आदमियों को जामे शहादत पिला देता हूं। जैसा कि मैं अर्ज कर चुका हूं कि काम कोई भी हो, इंसान को मेहनत करना पड़ती है। मिसाल के तौर पर एक आदमी को जिसकी वजूद छकड़े के 5वें पहिए की तरह बेमानी और बेकार था, है जामे शहादत पलाने के लिए मुझे पूरे 10 दिन जगह जगह केले के छिलके गिराने पड़े। अरे मौत की तरह जहां तक मैं समझता हूं शहादत का भी एक दिन मुकर्रर है। 10वें रोज जाकर वो पत्थर पर फिसला और शहीद हुआ। आजकल मैं एक बहुत बड़ी इमारत बनवा रहा हूं, ठेका मेरी ही कंपनी के पास है, 2 लाख का है। इसमें से 75,000 मैं साफ अपनी जेब में डाल लूंगा, बीमा भी करा लिया है। मेरा अंदाजा है कि जब तीसरी मंजिल खड़ी की जाए तो सारी बिल्डिंग उड़ा उड़ा धड़ाम गिर पड़ेगी, क्योंकि मसाला ही मैंने ऐसा लगवाया है। उस वक्त 300 मजदूर काम पर लगे होंगे। खुदा के घर से मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि ये सब के सब शहीद हो जाएंगे। अने अगर कोई बच गया तो इसका मतलब होगा के परले दर्जे का गुनाहगार है जिसकी शहादत अल्लाह तबारक ताला को मंजूर नहीं थी। बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ख्वातीन हज़रात, हमारे पास 5 मिनट हैं, सवालात में से कोई सवाल हम ले लेंगे, मगर सिर्फ 5 मिनट हैं, प्लीज़। मेरी एक तजवीज़ है जनाब इंतज़ार हुसैन साहब, आपसे भी और फरियाल गौर साहब से ये दरख्वास्त करूँगा कि ये आजकल ई बुक्स और ये ऑडियो और वीडियो रिकॉर्डेड बुक्स का बड़ा रिवाज है, अगर आप अपने अफसाने भी फरियाल गौहर साहब को कहें कि वो इस तरह वो वीडियो ऑडियो बुक्स के ऊपर पेश करें और वो भी कन्वर्ट कर दिए जाएं मंटो वगैरह के, तो पढ़ने का क्या इल्लत दोबाला नहीं हो जाएगा। आपसे कहा है, फरमाइश ये की गई है कि क्या अच्छा ना हो कि आपके अफसाने फरियाल वीडियो ऑडियो के साथ रिकॉर्ड करे तो हमें वो सुनने को मिले।
बहुत अच्छा ख्याल है जी. नेक्स्ट सर, जो एक कमेंट है, लोगों ने बड़ी तालियां बजाई सादत हसन मंटो के अफसाने पर. मंटो साहब शायद जिस जमाने में लिखते थे तो माशरे ने उन्हें कोई इज्जत नहीं दी और वो बेचारे बहुत बुरे हालों में मर गए. तो अल्लाह करे ये जितनी आवाम इधर बैठी है वो जाके मंटो के काम को पढ़ भी ले, असल में उन्होंने क्या लिखा था पढ़े और फिर सोचे कि उन्होंने वो कहना क्या चाहते थे, क्योंकि हम सब उसमें मातूब हैं बड़े बहुत बुरी तरह से. ये सवाल तो नहीं, एक तरह से मंटो को ट्रिब्यूट है कि वो जिन हालात में वफात पाई उन्होंने और जो कुछ वो लिख गए वो हमारे लिए किस हद तक रेलेवेंट है आज भी, एक तरह से ये कमेंट था जी. आप बताइए. आज के प्रेजेंटेशन के बारे में तो मैं कुछ नहीं कहूँगा, इट वॉज पार एक्सेलेंस. एक बहुत अरसे से मुझे इंतज़ार साहब एक तजस्सुस था जो आज आपने दूर कर दिया. तजस्सुस ये था कि तख्लीक कार खुद उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहता. जब ही हमारी असेंबली में जो सब मिलके हमारा आइन तख्लीक करते हैं उसके लिए चौधरी साहब जो हैं वो उसको डिस्कस करते हैं और उसको उसकी तशरीह करते हैं. तो ये मेरा कमेंट था जो मेरी समझ में नहीं आता था, वो क्यों करते, तख्लीक कार क्यों नहीं करते. तो अब पता लगा कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट को वो करना चाहिए. फॉर एक्सीलेंस. थैंक यू. नेक्स्ट वो पीछे अस्सलाम वालेकुम. फिजा रिज़वी नाम है मेरा. मैं इंतज़ार साहब ये बात कह रहे थे कि एक तख्लीक कार अपनी तख्लीक की तशरीह नहीं कर सकता. मेरा मैं सवाल है कि क्या कोई दूसरा शख्स भी तशरीह कर सकता है, बिकॉज तशरीह हमारे यहाँ एक समझा जाता है कि एक बड़ा तख्लीकी अमल है और बच्चों को इनक्रेज किया जाता है कि वो तशरीह करें. और मुझे चौंके में शेर पढ़ती हूँ, मुझे हमेशा तकलीफ़ होती है किसी शेर की तशरीह करते हुए. मुझे लगता है कि अगर वो बात नसर में बयान हो सकती तो फिर उसे शेर में कहने की ज़रूरत नहीं जी. इसका जवाब इंतज़ार साहब ने दिया है पहले ही कि तख्लीकार से ये तकाजा मुनासिब नहीं. तशरीह करने वाले तो होते हैं, नक्काद है और लोग हैं जो उसको इंटरप्रेट करते हैं और वो करते रहते हैं, ये बात उन्होंने कही थी. बस आखिरी सवाल लेंगे क्योंकि जी, बस आखिरी सवाल. अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम अंदील अली है, मेरा ताल्लुक अलिफ एलान से है. मुझे सिर्फ एक क्वेश्चन करना था, जो अभी अफसाना जो मैम ने सुनाया उसमें जो मसला उस शख्स के साथ जो दरपेश था कि उसने इंसानों को, अब क्या कह सकते हैं, वो तो अपने तौर पर जन्नत में भेज रहा था लेकिन कर तो वो कतल रहा था. इस असल एक्टिविटी को सोशियोलॉजी में, साइकोलॉजी में क्या कहते हैं, क्योंकि आज भी कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत सारे लोगों को एक साथ जो है जन्नत भेज रहे होते हैं, तो इस हरकत को क्या कहते हैं ताकि लोग उसको पहचान सकें और उसके हिसाब से फिर उस मसले की जो है बीखकनी भी की जा सके. शुक्रिया जी. जी एक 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 लफ्ज़ आता है जहन में, वो पागलपन है. क्योंकि ये तो आपको एहसास होगा कि जो हमारे यहाँ इस वक्त एक अमल हमारे सामने है कि जो खुदकुश हमलावर है वो जन्नती है, लेकिन जो उसके टारगेट्स हैं, जो उसके विक्टिम्स हैं, वो इसीलिए तो वो जन्नत नहीं जाएंगे क्योंकि उनको तो ख़त्म करना है सफाई हस्ती से. तो ये जो फैसला किया गया है कि जन्नती कौन है और कौन नहीं है, उसी पर ये कमेंट है. लेकिन कमेंट लिखा गया था पार्टीशन के एक साल के बाद. तो मैं समझती हूँ कि जो चीज़ हमारे सामने अनफोल्ड हो रही है जिसमें 60,000 पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं, वो उसकी जड़ें शायद पार्टीशन में ही थीं, उस अमल में ही थीं. तो इसीलिए मैंने इस अफसाने का इंतखाब किया, क्योंकि ये 60-68 साल, तकरीबन 70 साल होने वाले हैं. मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ें अब अनफोल्ड हो रही हैं जो मंटो साहब ने उस वक्त देखी और लिखी. शुक्रिया. अच्छा इंतज़ार साहब, आप अगर कुछ कहना चाहें तो एक दो मिनट हैं, अगर आप कहना चाहें. नहीं, मैं तो इनके हुनर की दाद देता रहा क्योंकि वो कहानी पहली जो थी वो मुख्तसर थी, इसमें इन्हें स्पेस ज़्यादा मिली, तो इसमें इन्होंने हुनर जो है ज़्यादा कामयाबी के साथ वो सामने आया है. जिस तरीके से लहजा बदले हैं और ये स्पेस ज़्यादा थी, तो
تو پھر یہ کہ یہ افسانہ جو ہے بلیک ہیومر کی مثال ہے, تو اس میں زیادہ گنجائش تھی ہنر دکھانے کی, تو بڑے کمال کے ساتھ یہ انہوں نے دوسرا افسانہ جو ہے پیش کیا ہے. بہت شکریہ انتظار صاحب. میں فریال علی گوہر کا مشکور ہوں, انتظار حسین کا مشکور ہوں, آپ سب کا. اس کے ساتھ ہی آج کا یہ سیشن یہیں کلوز ہوتا ہے. تھینک یو.